हेलो फ्रेंड्स, आई एम सोनाली। और आपको अगर नहीं पता है तो मैं बता दूं कि आपके फर्स्ट टर्म बोर्ड एग्जाम्स में इंग्लिश लिटरेचर से दो तरह के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आएंगे, फर्स्ट एक्सट्रैक्ट बेस्ड एंड सेकंड नॉर्मल एमसीक्यूज। तो लास्ट लेसन के नॉर्मल एमसीक्यूज मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप वहाँ से देख सकते हो। इस वीडियो में मैं लास्ट लेसन के एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस कवर करने वाली हूँ। Before proceeding with the video, if you haven't subscribed to our channel yet, please do subscribe and press the bell icon to get instantly notified whenever we upload a new video. Okay, so let's get started. Here is our extract number one. Let me read it first. I started for school very late that morning and was in great dread of schooling, especially because M. Hamill has said that he would question us on participles and I did not know the first word about them. For a moment, I thought of running away and spending the day out of doors. It was so warm, so bright, the birds were chirping at the edge of the woods, and in the open field back of the sawmill, the Prussian soldiers were drilling. It was also tempting than the rules for participles, but I had the strength to resist and hurried off to school. Here comes our first question. Who is referred as I in the above extract? Okay, above extract mein I kisko refer kiya gaya I se? A. M. Hamill, B. Franz, C. Annie's John, D. None of the above. So what do you think? So B. Franz is the correct option. Okay, Franz is the correct option. Let's proceed. Second question. What temptations did the speaker have? कौन सी चीज़ें थी जिसने स्पीकर को आकर्षित किया? ए चिरपिंग ऑफ बर्ड्स, बी सॉ मिल एंड प्रूशियन सोल्जर्स ड्रिलिंग, सी चिरपिंग ऑफ बर्ड्स एंड प्रूशियन सोल्जर्स ड्रिलिंग, डी ऑल ऑफ द अबव। सो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है सी चिरपिंग ऑफ बर्ड्स एंड प्रूशियन सोल्जर्स ड्रिलिंग। ओके, क्योंकि चिरपिंग ऑफ बर्ड्स तो सही है, प्रूशियन सोल्जर्स ड्रिलिंग भी सही है, लेकिन सॉ मिल सही नहीं है, इसलिए सी वाला ऑप्शन है जो कि दोनों को इंक्लूड कर रहा है, ये सही होगा। ओके, थर्ड क्वेश्चन। एक्सप्लेन आई हैड स्ट्रेंथ टू रेजिस्ट, इसका मतलब क्या है? इस फ्रेज का मतलब, सॉरी सेंटेंस का मतलब, आई हैड स्ट्रेंथ टू रेजिस्ट, इसका मतलब क्या है? ए द नरेटर हैड द पेशेंस टू फाइट विद द प्रूशियंस, बी द नरेटर हैड पेशेंस टू लर्न हिज मदर टंग, सी द नरेटर हैड करेज टू ओवरकम हिज टेम्पटेशंस, डी बोथ ए एंड बी। So what do you think? C is the correct option because A, the narrator had the patience to fight with the Prussians, ऐसा तो कुछ नहीं है, narrator had patience to learn his mother tongue, नहीं ये भी गलत है, तो C वाला हमारा correct option है, the narrator had courage to overcome his temptations। Okay, fourth, what does the word dread means? Dread का मतलब क्या है? A fear, B apprehensiveness, C awe, D all of these। So यहाँ पे correct option है fear। Okay, so here is our extract number two. Let me read it first. Then as I hurried by as fast as I could go, the blacksmith watcher who was there with his apprentice reading the bulletin called after me, "Don't go so fast, Bob. You will go get to your school in plenty of time." I thought he was making fun of me and reached M. Hamill's little garden all out of breath. Usually when the school began, there was a great bustle which could be heard out in the street, the opening and closing of desks, lessons repeated in unison, very loud with our hands over our ears to understand better, and the teacher's great ruler rapping on the table. So, questions based on the second extract. Question number one. What does the out of breath means? Out of breath का क्या मतलब है? A breathless, B gasping, C short winded, D all of these। So what do you think? Breathless भी सही है, gasping भी सही है, short winded भी सही है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका D option, all of these। Okay, second question, what is apprentice? Apprentice का मतलब क्या है? A learner, B prentice, C novice, D all of these।
तो यहाँ पे भी ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, ऑल ऑफ दीज, मतलब सारे सही हैं। थर्ड क्वेश्चन, व्हाट वाज द मोटिव ऑफ द ब्लैक स्मिथ एंड वॉचर? ब्लैक स्मिथ और वॉचर का मोटिव क्या था? ए टू रेडिक्यूल फ्रेंड्स, बी टू बूस्ट द मोरल ऑफ फ्रेंड्स, सी डोमिनेट लिटिल फ्रेंड्स, डी टू मेक हिम रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ हिज मदर टंग। व्हाट डू यू थिंक? सो हेयर द करेक्ट ऑप्शन इज ए टू रेडिक्यूल फ्रेंड्स। ओके, दे डू नॉट वॉन्टेड टू बूस्ट द मोरल ऑफ फ्रेंड्स और दे डू नॉट वॉन्टेड टू डोमिनेट लिटिल फ्रेंड्स एंड दे डिड नॉट वॉन्ट टू मेक हिम रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ हिज मदर टंग, दे जस्ट वॉन्टेड टू रेडिक्यूल फ्रेंड्स। ओके, सो फोर्थ क्वेश्चन, What does the phrasal word call after imply? Options: A. Call someone by his name. B. Call someone by his gender. C. Call someone by his surname. D. None of these. So यहाँ पे correct option तो A है. Call someone by his name. Okay. Correct option is A. So here is our extract number 3. Then from one thing to another, M. Hamel went on to talk of the French language, saying that it was the most beautiful language in the world, the clearest, the most logical, that we must guard it among us and never forget it. Because when people are enslaved, as long as they hold fast to their language, it is as if they had key to their prison. Okay, so questions based on third extract. Question number 1. What does the word enslaved mean? A. Made a slave of. B. Be a slave of. C. Both of these. D. None of these. So yahan pe enslaved ka matlab kya hota hai? Enslaved ka matlab hota hai kisi ko bandi banana. Okay. So yahan pe jo correct option hai wo A hai. Made a slave of. Kisi ko bandi banana. Okay. Second question, who is he in the given extract? Okay, so who is he in the given extract? A. M. Hamel. B. Little Franz. C. Old Hauser. D. Blacksmith. तो किसने स्टार्ट कर दिया था फ्रेंड्स फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में बोलना, किसने स्टार्ट कर दिया था? M. Hamel ने. तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है. लेट्स प्रोसीड. थर्ड, होल्ड फास्ट मीन्स, होल्ड फास्ट का क्या मतलब है? ए adhere to, बी स्टिक टू, सी बाइंड टू, डी ऑल ऑफ दीज. तो यहाँ पे adhere to भी करेक्ट है, बी स्टिक टू ये भी सही है और सी बाइंड टू ये भी सही है. तो डी वाला हमारा बिल्कुल सही है, ऑल ऑफ दीज, क्योंकि ये सारे सही हैं. फोर्थ, वॉट एडवाइस वॉज गिवन बाय द टीचर टू एवरी वन? कौन सी सलाह दी गई थी टीचर को, टीचर ने सबको कौन सी सलाह दी थी? ए टू रिस्पेक्ट देयर मदर टंग, बी टू बरी देयर मदर टंग, सी बोथ ए एंड बी, डी नीदर ए नॉर बी. टू बरी देयर मदर टंग ये तो हो ही नहीं सकता, ऐसा तो उन्होंने कहा भी नहीं था. टू रिस्पेक्ट देयर मदर टंग ये वाला बिल्कुल सही है. ओके, सो फर्स्ट वन इज़ द करेक्ट ऑप्शन. ओके, सो हेयर इज आर एक्सट्रैक्ट नंबर 4. Let me read it first. How it must have broken his heart to leave it all, poor man. Hearing his sister moving about in the room above, packing their trunks. For they must leave the country next day. But he had the courage to hear every lesson to the very last. After the writing, we had a lesson in history. And then the babies chanted their ba, be, bi, bo, bu. Okay. Questions based on extract number 4. A. Sorry, first question. Whose heart was broken? A. Blacksmith's. B. M. Hamel's. C. M. Hamel's sisters. And D. Friends. Whose heart was broken? मतलब किसके दिल में दर्द हो रहा था अपने देश को छोड़ने की वजह से, किसके दिल में हो रहा था दर्द? M. Hamel. तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है M. Hamel. So let's proceed. 2. What does picking
packing their trunks mean? A. Getting ready to leave the school. B. Getting ready to leave the France. C. Getting ready to leave the Alsace. D. All of these. तो वो स्कूल भी छोड़ने वाले थे, फ्रांस भी छोड़ने वाले थे, और जब फ्रांस छोड़ने वाले थे तो इसका मतलब वो अलसास भी छोड़ने वाले थे, क्योंकि अलसास जो है फ्रांस की तो डिस्ट्रिक्ट है, तो वो तीनों चीज़ों को छोड़ने वाले थे। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है वो डी हो जाएगा, ऑल ऑफ डीज। ओके, थर्ड, व्हाट इज द टोन ऑफ द स्पीकर इन द फर्स्ट लाइन? इनक्विजिटिव, बी अलर्ट, सी मोनोटोनस, डी डोलफुल। सो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो डी है, डोलफुल। डोलफुल का मतलब होता है सॉरोफुल, ओके, दुखी, उदास। ओके, फोर्थ क्वेश्चन, हु वॉज गोइंग टू लीव द कंट्री? कौन अपना देश छोड़ने वाला था? ए एम हैमिल, बी एम हैमिल सिस्टर, सी एम हैमिल एंड हिज सिस्टर, डी नन ऑफ दिस। तो कौन छोड़ने वाला था? एम हैमिल भी छोड़ने वाले थे और उनके साथ में उनकी बहन भी छोड़ने वाली थी। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, जो कि इंक्लूड कर रहा है एम हैमिल उनकी सिस्टर दोनों को। तो सी इज़ द वेरी करेक्ट ऑप्शन। ओके, सो हियर कम्स आर एक्सट्रैक्ट नंबर 5। देन ही टर्न्ड टू द बैक बोर्ड, टुक अ पीस ऑफ चॉक एंड बियरिंग ऑन विद ऑल हिज माइट, ही रोड एज लार्ज एज ही कुड, वाइव ला फ्रांस, एंड ही स्टॉप्ड एंड लीन्ड हिज हेड अगेंस्ट द वॉल एंड विदाउट अ वर्ड ही मेड अ गेस्चर टू अस with his hand, school is dismissed, you may go. So here the first question based on the extract is, what does vive la France mean? Vive la France ka kya matlab hai? A. Long live France. B. Long live mother tongue. C. Long live Alsace. D. All of these. To yahan pe jo correct option hai wo hoga long live France. Vive la France ka matlab hai long live फ्रांस। ओके, सो लेट्स प्रोसीड। व्हाई डिड द टीचर लीन हिज हेड अगेंस्ट द वॉल? टीचर ने अपना सर वॉल के तरफ क्यों झुका लिया? ए ही वॉज थैंकफुल टू द स्कूल, बी ही वॉज थैंकफुल टू द टू हिज प्रोफेशन, सी ही वॉज थैंकफुल टू हिज कंट्री एंड मदर टंग, ऑल ऑफ दीज। ओके, सो यहाँ पे ऑल ऑफ दीज जो है वो बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा, क्योंकि वो स्कूल के प्रति भी अपना धन्यवाद प्रकट करना चाहते थे, अपने प्रोफेशन के प्रति भी धन्यवाद अपना प्रकट करना चाहते थे, और कंट्री और मदर टंग के प्रति तो करना ही चाहते थे, क्योंकि अब वो सब कुछ छोड़ रहे थे, स्कूल भी छोड़ रहे थे, अपना प्रोफेशन भी छोड़ रहे थे, और अपनी कंट्री और मदर टंग को भी छोड़ रहे थे, तो वो सबके प्रति अपना धन्यवाद प्रकट करना चाहते थे। तो यहाँ पे ऑल ऑफ दीज बिल्कुल सही ऑप्शन है। थर्ड क्वेश्चन, What does the word might mean? Might ka kya matlab hai? A. Optimism, B. Power, C. Pessimism, D. None of these. So yahan pe correct option hai power. Okay, B option is the correct one. Let's proceed. 4. Name the author of this chapter. Okay, the last question. A. Colin Dexter, B. William Saroyan, C. Alphonse Daudet, D. None of these. So, आपको पता ही होगा, आप जब चैप्टर पढ़ रहे हो ये, तो उसके राइटर तो आपको पता ही होगा, तो ये तो बहुत ही ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है, ईजी पीजी लेमन स्क्वीजी। सो अल्फोंस डॉडेट इज द करेक्ट वन। ओके, तो यहाँ पे हमारा वीडियो ख़त्म होता है। आई होप दिस वीडियो वॉज हेल्पफुल टू यू, और मैं दूसरे चैप्टर्स के भी एक्सट्रैक्ट बेस्ड एज वेल एज नॉर्मल एमसीक्यूज के वीडियोस बना दूंगी, अपलोड कर दूंगी, और एक प्लेलिस्ट भी बना दूंगी फर्स्ट टर्म के इंग्लिश के कोर्स की। ओके, सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, टिल दैट बाय बाय, टेक केयर।